पत्नी: हेलो, कहाँ हो? पति: याद है पिछली दीपावली पर हम एक ज्वेलरी की दुकान में गए थे, जहाँ तुम्हें एक हार पसंद भी आ गया था? पत्नी: हाँ, याद आया। पति: और उस समय मेरे पास पैसे नहीं थे? पत्नी खुशी से: हाँ हाँ, याद है। पति: और फिर मैंने कहा था कि ये हार एक दिन मैं तुम्हें लेके दूंगा? पत्नी और ज़्यादा खुशी से: हाँ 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 हाँ, बहुत अच्छी तरह से याद है। पति: तो बस उसी की बगल वाली दुकान में बाल कटवा रहा हूँ, थोड़ा लेट हो जाऊंगा। अकेले अकेले मजे नहीं लेने दूंगा।